अस्सलामुअलैकुम व्यूवर, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ सब ठीक से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल ऐसे टेक्निकल वर्क है। दोस्तों आज बात करेंगे दो बटन एक सॉकेट कनेक्शन के बारे में और तीन सॉकेट कनेक्शन के बारे में। दोस्तों ये मैंने आपके सामने दो ओपन बोर्ड ले लिए, बंद बॉक्स ले लिए। इनको हम तैयार करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं इनके अंदर हमने पियानो बटन लगाने और पियानो सॉकेट लगा के इसके कनेक्शन करना आपको सिखाएंगे। मेरी वीडियो मुख्तलिफ़ किस्म की यूट्यूब चैनल में ऐसे टेक्निकल बारे में पड़ी हुई हैं। अगर आपने वीडियो देखनी है तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे, और साथ शेयर और लाइक कर दें। तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस बोर्ड के ये 4 पेज लगे होते हैं, ये हमने ओपन करने होते हैं। ओपन करके फिर हम इसको पियानो बटन लगा के इसके अंदर फिट करके ऐसे तो आपको दिखाएंगे, तो इसके कनेक्शन करना सिखाएंगे। आपने जाना कहीं नहीं है, वीडियो पूरी देखनी है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये सॉकेट के पीछे दो नट लगे होते हैं। इसके अप्लायर से हम थोड़ा थोड़ा सबको लूज़ कर देते हैं, फिर इसके अंदर लगाएंगे थोड़ा थोड़ा इसको, फिर हाथ से ये खुल जाएगा। इस तरह से हम इसको खोल लेते हैं। तो फ्रेंड जैसे कि हम पियानो सॉकेट लगा के पीछे ये इसके नट जो हम टाइट कर रहे हैं, तो ये 3 सॉकेट लगा रही हैं। तो दोस्तों अभी इसके हम आपको कनेक्शन करना सिखाएंगे। 3 सॉकेट कनेक्शन बहुत आसान, बहुत ईजी, और जो भाई काम जानते हैं उनको तो पता होगा, जो नहीं जानते वो वीडियो पूरी देखें इंशाल्लाह भैया फ़ायदा होगा। काम सीखेंगे इंशाल्लाह सब भाई। तो कहीं ना कहीं काम पड़ जाता है ज़िंदगी में, तो आप भी अपने काम को खुद कर सकें। तो दोस्तों 3 सॉकेट कनेक्शन करने का आपको बताएंगे। तो इसका थोड़ा सीधा कर लेता हूँ ये। तो इस तरह से ये आप देख सकते हैं। तो इसके 3 सॉकेट आपने 3 नती तार का पीस ले लेना है। मीटर में 2 वायर आती हैं, एक प्लस एक माइनस, आपने याद रखनी है। माइनस में करंट नहीं होता, प्लस में करंट होता है। तो इस तरीके से हम इसको थोड़ा थोड़ा लूज़ करेंगे। तो ब्रेकर से आगे जो वायर 2 जाती हैं उसमें प्लस माइनस जाती है। माइनस ब्लैक वाली होती है और रेड वाली प्लस होती है। रेड वाली में करंट होता है और माइनस में करंट नहीं होता है। तो ये आपने याद रखना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने 3 सॉकेटें लगाई हैं। 3 सॉकेटों का कनेक्शन तार को आगे से थोड़ा सा गोल कर लेंगे ताकि सॉकेट के अंदर आराम से ये चली जाए। तो इसमें देख सकते हैं हमने बटन नहीं लगाया, ये सारी सॉकेटें हैं। बहुत सिंपल आसान तरीका है। जो भाई जानते हैं उनको तो पता होगा, जो नहीं जानते वो वीडियो पूरी देखें। तो ये आप देख सकते हैं हमने इसमें दोस्तों बटन नहीं है, तो इसमें सॉकेटें हैं खाली। तो दोस्तों इसमें बटन नहीं है, तो इसमें बटन नहीं होगा तो आपने ये तो हम न्यूट्रल लगा रहे हैं। बेस की तार कहाँ लगाएंगे? तो दोस्तों जिस एक्सटेंशन बोर्ड में बटन नहीं होगा आपने याद रख लेना है कि सॉकेट के अंदर ही बेस की तार हमने लगानी पड़ेगी। अगर बटन नहीं होगा तो सॉकेट के अंदर ही लगानी पड़ेगी। अक्सर मैं आपको बताता हूँ ना, फेस जो है हमेशा बटन में लगता है, तो इसमें बटन नहीं है। तो हम सॉकेट के तीनों पॉइंट को आपस कॉमन करके तार बाहर निकाल के छोड़ देंगे। इधर आप जो मर्ज़ी प्लस माइनस लगाएं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो इस तरह से ये आप देख सकते हैं, ये इसके अंदर हमने तारें ये डाल दी हैं। बहुत सिंपल आसान तरीका आप दोस्तों से शेयर किया गया है 3 सॉकेटों का कनेक्शन करने के बारे में। तो ये अब क्लियर हो गया है। तो दोस्तों अभी आपको तफसीलन एक दफ़ा फिर आपको समझाता हूँ। ये हम तार को यहाँ से काट लेंगे। तार को हमने यहाँ से काट लिया है। तो आप देख सकते हैं ये 3 कनेक्शन, ये प्लस माइनस जहाँ मर्जी आप लगाएं, इसमें कोई आज नहीं, क्योंकि इसमें बटन नहीं है, डायरेक्ट सॉकेटें हैं। तो इसमें आप जैसे आप कनेक्शन कर सकते हैं। सॉकेटें हैं, तीनों सॉकेटों के एक एक पॉइंट कॉमन किया, तीनों को एक एक कॉमन किया और 2 प्लस माइनस बाहर की तरफ आ गई। तो इस तरह से हमने इसको कंप्लीट करना होता है। ठीक हो गया फ्रेंड्स? तो फ्रेंड्स आपने सीखा कि इसके कनेक्शन 3 सॉकेट के न्यूट्रल फेस हमने लगा के ये बोर्ड तैयार कर लिए। ये बंद हो गया, ये आप देख सकते हैं। या बिल्कुल ओके बोर्ड तैयार। अब दोस्तों हमने इस एक बटन 2 सॉकेट का कनेक्शन करना सीखेंगे। थोड़ी सी वीडियो मुख्तसर सी, आप वीडियो देखते जाएं और चैनल सब्सक्राइब करते जाएं। जो भाई नए चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें। बड़ी मेहनत से दोस्तों आपके लिए वीडियो बनाई जाती है। आपसे गुजारिश है कि चैनल मेरा सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों सबसे पहले हम न्यूट्रल डालेंगे। मीटर से जो न्यूट्रल माइनस तार आती है, ये दोस्तों माइनस तार की कनेक्शन हम कर रहे हैं। ब्लैक वाली जो वायर होती है जो मीटर से आती है उसमें करंट नहीं होता दोस्तों। ये 2 सॉकेटें हैं, 2 सॉकेटों में हम न्यूट्रल डालेंगे। 2 सॉकेटों को कॉमन करके
एक तार को बाहर निकाल देंगे और ये हो गया दोस्तों। ये आप देख सकते हैं, ये हम कौन सी तार डाल रहे हैं, न्यूट्रल जो माइनस होती है। ये 2 सर्किटों में हमने आपस में कॉमन कर दिया है और इसको यहाँ से काट लेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका काम यहाँ पे ख़त्म हो गया। ये न्यूट्रल तार के कनेक्शन हमने कर दिए हैं। अब दोस्तों क्या करना है, अब इस फेस की तार डालनी है, जो मीटर से फेस की तार आती है ना, वो डालनी है। वो आपको जैसे बताया इसमें बटन लगा है, तो इसकी तार हम बटन में डालेंगे फेस की तार। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये थोड़ी सी तार हमने छीली और ये बटन का एक हिस्सा है, 2 हिस्से होते हैं, एक हिस्से में हम ये तार फेस की लगा देंगे। ये लग गई, ठीक हो गया। तो दोस्तों इसको भी हम यहाँ से काट लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये मीटर से 2 वायर आएंगी, एक वायर ये बटन में लगेगी फेस की और माइनस की 2 सॉकेटों में कॉमन हो जाए। अगर 3 सॉकेटों में 3 में लगेगी, एक हो एक में लगेगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं। तो अब दोस्तों हमने इस बटन से हमने ये 2 सॉकेटें चलानी है, ये वाली इस बटन से। तो ये वाला खाली कनेक्शन रह गया। तो दोस्तों देख सकते हैं आप सॉकेटों के 2 पॉइंट है, एक बटन का पॉइंट खाली है। तो इनको हम आपस में कॉमन करके ये कनेक्शन करेंगे। जाना कहीं नहीं, आपको दोबारा आपको समझाऊंगा तफसीलन। दोस्तों इस तरह से आपने तार के पीस काट लेना है और ये आप देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीका। तो आप देख रहे हैं दोस्तों, तो इस तरह से हम इसके कनेक्शन करेंगे। 2 सॉकेटों का पॉइंट कॉमन कर दिया, आपस में मिला देंगे 2 सॉकेटों को। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने मिला दिया। तो इसी तार का जो तीसरा बचा है दोस्तों, हम इस बटन में डालेंगे ताकि ये काम मुकम्मल हो जाए। जो भाई चैनल पे नए, चैनल सब्सक्राइब करते जाएं और बेल आइकन दबाते जाएं। तो सिंपल आप देख सकते हैं ये हमने न्यूट्रल तार डाल दी, बाहर आएगी, सॉकेट में लगेगी। 2 सॉकेटें 3 सॉकेटें सबको कॉमन करते हुए बाहर आ जाएगी। और दोस्तों ये फेस की तार एक बटन है, एक में लगी है। तो 3 होते, तीनों को हम कॉमन करके तीनों को लगा देते। और दोस्तों इस बटन से हमने 2 सॉकेटों को चलाना था। इस बटन के एक पॉइंट से हमने तार निकाली और 2 सॉकेटों को अपन में कॉमन कर दिया। तो इसके कनेक्शन मुकम्मल हो गए। तो इस तरह से दोस्तों इसको हम बोर्ड को बंद करेंगे। बोर्ड बिल्कुल ओके तैयार हो गया है। तो इस तरह से आप अपने काम को खुद भी कर सकते हैं, अपने दोस्तों को सिखा सकते हैं। तो दोस्तों चैनल सब्सक्राइब करते जाएं और बेल आइकन दबाते रहें। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।